सैफ अली खान पर जो हमला हुआ है उससे जुड़ा एक बड़ा अपडेट हम आपको देने जा रहे हैं। सैफ हमले को लेकर करीना का जो बयान आया है उसकी बात करें तो 16 जनवरी की रात 2:10 पर आवाज आई, 2:10 पर आवाज आई और जे के कमरे की तरफ से ये आवाज आ रही थी। ये करीना के बयान में सामने आया है, वो हम आपको बता रहे हैं। और करीना ने कहा कि मैंने देखा एक आदमी वहां पर नजर आया। ये करीना का स्टेटमेंट, सैफ हमले को लेकर करीना ने ये बयान दिया है। तो क्या बयान दिया है वो हम आपको बता रहे हैं कि करीना कपूर ने जो बयान दिया उसमें साफ वो कह रही है कि उनको आवाज आई थी और आवाज आने के बाद वो कमरे की तरफ बढ़े, जे के कमरे की तरफ बढ़े जहां पर ये संदिग्ध नजर आया था और उसके बाद ये सारी घटना हुई थी। साथ ही करीना ने यह भी बताया कि ज्वेलरी पड़ी थी, उसको नहीं उठाया। साथ ही ये भी बताया कि 12वें फ्लोर पर वो सुरक्षित आ भी गए थे जब ये सब कुछ हुआ था, धक्का मुक्की हुई। और भी बहुत सारी बातें करीना ने बताई। अब सवाल ये है कि करीना के बयान और लीमा के बयान को पुलिस मिलान करेगी उन दोनों का, तो उन बयानों में क्या फर्क नजर आएगा, ये एक बड़ा सवाल है। वो भी हम थोड़ी देर में आपको बताएंगे। तो ये बड़ी बातें हम आपको बता रहे हैं क्या क्या कहा है करीना कपूर ने अपने बयान में। 16 जनवरी की रात उन्होंने कहा कि जे के कमरे की तरफ से आवाज आ रही थी और वो आवाज सुन के हम आगे बढ़े। और जेपी के पास वापस चलते। जेपी, बहुत डिटेल आ गई है करीना कपूर के इस बयान से जुड़ी हुई, तो अब क्या लग रहा है करीना कपूर ने जो बयान दिया है और अब तक जो बातें कही गई हैं, चाहे स्टाफ की तरफ से कही गई हो, चाहे पुलिस ने जो भी छानबीन की हो, उनमें और करीना कपूर के बयान में कोई फर्क दिखाई दे रहा है? क्या बड़ी बातें करीना कह रही हैं उस दिन की घटना को लेकर? देखिए, करीना के बयान में साफ तौर पर 3 बड़ी बातें हैं। पहली तो ये कि वो बहुत ज़्यादा घबरा गई इस पूरे मामले को देखने के बाद और उन्होंने करिश्मा से बात की और करिश्मा उनको अपने घर ले गई। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि वो लीलावती इसलिए नहीं गई, ऑटो में इसलिए नहीं बैठी क्योंकि जो पूरा माहौल था वो बहुत खतरनाक था और बहुत शॉक लग गया, बहुत सदमा लग गया उनको। स्टाफ जो था वो जो है सैफ अली खान के साथ में सैफ अली खान को लेकर लीलावती अस्पताल तक गया। पहले इनको होली फैमिली अस्पताल जाना था, वही उनकी प्लानिंग हुई थी। रिक्शा ड्राइवर जो है भवानी, उसको भी ये कहा गया था कि होली फैमिली जो है ले चलो, लेकिन बाद में इन्होंने रूट बदला और वो लीलावती की तरफ चले गए। एक और बयान इसमें दिया गया है कि ज्वेलरी रखी हुई थी, कैश रखा हुआ था घर में, कीमती सामान थे, एंटिक सामान थे, लेकिन वहां उसने हाथ नहीं लगाया और वो जो है सैफ पहले नौकरानी पर हमला किया। नौकरानी के बाद जब सैफ बीच बचाव में आए, नौकरानी के बचाव में आए, अपने बच्चों के बचाव में आए, उसके बाद उसने सैफ पर हमला किया और सैफ पर हमला करने के बाद वो फरार हो गया। इसमें एक खबर ये भी आ रही है कि उसे कमरे में बंद कर दिया गया था। हालांकि पुलिस अब तक इस पर कुछ नहीं कह रही है। वो कमरा खोलकर जो है ये हमलावर भागा है और सीढ़ियों के रास्ते से ही वो नीचे उतरा है। सीढ़ियों के रास्ते से नीचे उतरकर लिंक रोड से वो बैंड्रा का जो बैंड स्टैंड रोड है वहां से वो बैंड्रा रेलवे स्टेशन की तरफ गया है और रेलवे स्टेशन से वो दादर गया है। तो करीना का बयान और लीमा जो उनकी अरुणिमा फिलिप्स उर्फ लीमा जो उनकी नैनी है जय की, उनका बयान मिलान किया जाएगा। अरुणिमा के बयान में जो एक बात आई है कि 1 करोड़ रुपए लेने आया हूं, ऐसा उस हमलावर ने कहा था, वो बात करीना के बयान में नहीं आई है। हालांकि अब तक पुलिस कह रही है कि पूरा बयान जो है उसका हम लोग वेरिफिकेशन कर रहे हैं और लीमा के बयान से इनको जोड़कर देखा जाएगा। लेकिन पुलिस की पहली प्राथमिकता है रवि कि कैसे भी ये हमलावर पकड़ा जाए। इस हमलावर का इंटेंशन क्या था सैफ के घर में घुसने का? रॉबरी अगर इंटेंशन है तो पूरा बैंड्रा वेस्ट जो है अमीरों और रईसों से भरा हुआ है, किसी भी घर में वो जा सकता था। सैफ के घर में क्यों गया, ये सबसे बड़ा सवाल है। बिल्कुल, इतना डिफिकल्ट टारगेट उसने क्यों चुना, ये बहुत अहम सवाल है। और करीना के जो बयान सामने आया और उसके पहले जो उनके स्टाफ की तरफ से बातें कही गई, अब दोनों बयानों के मिलान से पुलिस को निश्चित तौर पर कुछ नई बातों का पता चलेगा। लेकिन इतना जरूर है कि करीना के बयान से एक चीज का इंडिकेशन मिल रहा है कि चोरी करने के इरादे से वो ऐसा लग नहीं रहा है कि घुसा था, क्योंकि चोरी करने के लिए जैसा करीना कह रही कि ज्वेलरी थी लेकिन उसने उठाया नहीं।